कफ सिरप को मीठा और आसानी से घुलने वाला मतलब सॉल्यूबल बनाने के लिए प्रोपलीन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल होता है जो सेफ है। लेकिन कुछ बेईमान मैन्युफैक्चरर पैसे बचाने के लिए इसकी जगह सस्ते और जहरीले डाइथिलीन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन एक जिंदगी बचाता है और दूसरा मौत देता है। लेट्स अंडरस्टैंड डाइथिलीन ग्लाइकॉल DEG क्या है। ये एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है। इसका इस्तेमाल ब्रेक फ्लूइड, एंटी फ्रीज और पेंट्स में होता है। ये इंसानी शरीर के लिए बेहद डेंजरस है और इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में ये सीधा आपके किडनीज और नर्वस सिस्टम पर अटैक करता है।